हेलो जी, इट्स मी तलहा। तो वेलकम बैक हो गया आपका अनदर व्लॉग में, फारग तरीन व्लॉग में। तो काफ़ी टाइम बाद व्लॉग आ रहा है, मुझे पता है साल तकरीबन होने वाला है। थोड़े बिज़ी हो गए थे, आपको पता है कॉलेज लाइफ भी ख़त्म हो गई थी। तो कॉलेज लाइफ भी ख़त्म हो गई थी, उसके बाद फिर सारे फाज भी अपने अपने कामों में लग गया था। मैं भी आगे एडमिशन यूनिवर्सिटीज़ के लेने के लिए तो गांव आया हुआ था। मैंने क्या सोचा आज आप लोगों के लिए छोटा सा एक व्लॉग निकाल लिया जाए। आज मैं अपने दो दोस्तों के साथ आया हूँ, ये आगे जा रहे हैं, शानी भाई और अजहर भाई जा रहे हैं हमारे साथ। तो सोचा आज कहीं घूमने जाए, या पता नहीं है कहीं लेके आए हैं, कह रहे हैं कोई नई इन्होंने छोटी सी झील डिस्कवर की है। शानी भाई किधर जा रहे हैं हम? आगे चलते हैं। तो चलते हैं, अभी देखते हैं ये हमें कहाँ पर लेके जा रहे हैं। वैसे व्यू तो थोड़ा बहुत गाँव टाइप है। आया हुआ मैं, वैसे बेसिकली मेरा गाँव एबटाबाद है, लेकिन ये एबटाबाद से थोड़ा आगे आए हुए हैं। इस जगह का नाम आई थिंक सो हरनोई टाइप है, हरनोई नाम है इस जगह का। तो अभी चलते हैं, तो फिर आपको लोकेशन पे पहुंच के बताते हैं कैसा व्यू है। तो ये यहाँ तक हमें ले आए हैं, पता नहीं कौन सी जगह है, मुझे तो पता नहीं है कौन से जंगलात में लेके जा रहे हैं। इन लोगों को गर्मी लगी है, तो इधर बैठ के लोग जो है ना अभी मुँह हाथ धो रहे हैं। कैसा पानी है? ठंडा है? पानी तो ठंडा ही होगा, जंगलों का पानी आपको पता है वैसे भी ठंडा होता है। अभी मेन जगह नहीं आई, अभी चल रहे हैं। कितने मिनट का और ट्रैक है शानी भाई? 20 मिनट का है। अभी 25-20 मिनट और चलना है। हाँ जी। 15-20 मिनट से और चला रहे हैं मुझे, ये कहते हुए कि बस 10 मिनट का रास्ता है, और अभी भी ये लोग कह रहे हैं जी 20-25 मिनट का और है। वाह, ये लोग तो इधर ही एबटाबाद में रहते हैं। ये जो है ना मेरा एक कज़न है, ये तो रावलपिंडी इस्लामाबाद में रहता है, लेकिन वो शानी इधर ही रहता है, उसको तो आदत है चलने की। मैं आपको पता है उधर रावलपिंडी में ही होता हूँ, तो मुझे इतना चलने की आदत नहीं है। पता नहीं इनका क्या चक्कर है, चल रहे हैं अभी 20-25 मिनट, देखते हैं फिर आपको बताते हैं क्या। पानी तो है ये साइडों पे, पर ये थोड़ा थोड़ा पानी है, इसका हमने क्या करना है। अगर ये निकली कोई छोटा सा पानी, थोड़ा सा निकल आया, इनको जो है ना मैंने उधर काट देना है, कतर खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। इन्होंने मुझे घर से बोल के लाए हैं पानी है बहुत ठंडा है, और अच्छा खासा पानी है कि बंदा तैर सकता है आराम सुकून से। अब देखते हैं, मैं तैर सकता हूँ उसमें, वैसे तैरना आता नहीं है मुझे, लेकिन कोशिश करेंगे। आगे वो बताते हैं ये क्या चीज़ लगी है। ये क्या चीज़ है? व्हाट इज़ दिस? ये यहाँ पर कुछ उतारने तो लगे हैं, लेकिन है क्या? ये क्या है? व्हाट इज़ दिस? अच्छा अखरोट है ये। अच्छा अखरोट अभी कच्चे है, ये अखरोट का दरख्त है। अच्छा अच्छा, मतलब इस साइड पे दरख्त वगैरह भी अच्छे हैं। वैसे हवाएं ठंडी चल रही हैं। बाकी मैंने कॉल की थी पिंडी में, उधर तो बहुत गर्मी है, सुनने में आया। इधर मौसम बेहतर है, हवाएं चल रही हैं। A few moments later. तो ये अभी आए हैं हम, थोड़ा और आगे 5 मिनट की ट्रैक करके, तो ये थोड़ा कुछ पानी वगैरह नज़र आने लग गया मुझे। अब ये यहाँ से नीचे उतरते हैं, तो देखते हैं क्या है। मैं थोड़े अपने पांचे ऊपर कर लूँ। तो ये तो बहुत थोड़ा पानी है यार, मुझे जितना बताया गया था उतना तो नहीं है। ये तो पाँव गीले करने वाला है। मेरे ख्याल से मेन स्पॉट नहीं है यहाँ का, इसलिए यहाँ पर अभी पानी पीछे जाना है हमने मेन जगह पे। बाकी पानी तो अच्छा खासा ठंडा है। हाँ पानी तो ठंडा है। खैर देखते हैं अभी आगे कितना पानी होगा, आगे पहुँच के बताते हैं। वैसे पानी इधर बहुत कम है, अभी तो सूख गया मेरे ख्याल से, गर्मी बहुत है। जो नीचे है वो ठंडा है। तो चल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। बाकी अभी पानी है, मुझे एरिया ऐसे लग रहा है, मैंने वीडियोस में देखा, वैसे विज़िट तो नहीं किया मैंने आज तक बलूचिस्तान में, लेकिन जहाँ तक मैंने वीडियोस में देखा है बलूचिस्तान में ऐसे पहाड़ वगैरह कटे होते हैं और पानी आ रहा होता है। वैसे पानी तो है, लेकिन इतना है कि बस जो है ना थोड़े थोड़े पाँव, मतलब पाँव पूरे डूब जाए और थोड़े टांगों तक आए। अभी इनका कहना है कि आगे है, चलते हैं इनके साथ साथ। अब क्या कह सकते हैं, इनकी बात पे आए हैं सुन के, तो चलेंगे भी इन्हीं के साथ। बाकी पानी थोड़ा बहुत ठंडा है। इनको मज़ा आ रहा है चलते हुए। इधर मैं थक गया हूँ चल चल के। आपको पता है इस व्लॉग के लिए ख़ास तौर पे इस बात के दो भाई मेरे गवाह हैं कि पूरी रात में नहीं सोया, क्योंकि मेरी जो सोने की टाइमिंग है ना, आजकल मेरी यूनिवर्सिटी में छुट्टी हुई है, तो तकरीबन मेरी सोने की जो टाइमिंग है, मैं रात को गेम खेलता हूँ थोड़ी, तो तकरीबन सुबह फजर के बाद सोता हूँ मैं। फजर की नमाज़ पढ़ के ना
उसके बाद सोता हूँ और फिर दिन को शाम को उठता हूँ। तो आज मैं बोला था, काफ़ी दिन से मुझे बोल रहे हैं कि जाना है, लेकिन मेरा प्लान नहीं बन रहा था, सोया हुआ होता था। तो आज मैं स्पेशल इनके लिए पूरी रात जागा हूँ और अभी इनके साथ आया हूँ। वैसे थोड़ा ख़तरनाक सा इलाका है, मतलब इलाका उस तरह नहीं, मतलब ये पानी वाले पे पत्थर है ना, थोड़े स्लिप है। चलते हैं, पता नहीं, मुझे तो लगता है ये ऐसी तरह थोड़ा पानी होगा, बाकी ये थोड़ी गहरी जगह आई है इधर। मुझे लग रहा है मेरे इतना पानी होगा, लेकिन हम इस जगह पे अभी भी नहीं जाएंगे, हम जाएंगे डायरेक्ट मेन जगह पे। बाकी लेकिन इनको चलने आता है पानी में, कितना दूर दूर जा रहे हैं और मेरे से चलने ही नहीं हो रहा पानी में। 2000 years later. ये अभी इधर पहुंचे हैं, ये भी फाइनल डेस्टिनेशन नहीं है। बाकी हमारे शानी भाई को फुल गर्मी लगी हुई है, पानी के नीचे पहुंच गए। मेन डेस्टिनेशन का इंतज़ार नहीं है इनको। कैसा है पानी? बाकी व्यू तो मज़े का, मौसम बिल्कुल, धूप बहुत तेज़ है लेकिन महसूस नहीं हो रही क्योंकि हवाएं चल रही हैं और पानी की ठंडक की वजह से। अभी मैं तो इधर नहीं नहाऊंगा क्योंकि मैं तो उधर मेन डेस्टिनेशन पे जाके नहाऊंगा। देखते हैं उधर कैसा है, पानी ठंडा है या नहीं है। हाँ जरा ये चीज़ें मुझे ना पकड़ाओ, मैंने भी नहाना है। यार कैसी बातें कर रहे इधर, यार ब्लॉगिंग कर रहा हूँ ना मैं। हमारे अजहर भाई भी तैयार हो गए हैं फुल टू फुल, लेकिन मैं नहीं नहाऊंगा। क्यों? मुझे जिस जगह का ये बोल के लाए हैं वहाँ पर लेके जाएंगे, वहाँ पर पानी देखूंगा मैं, उसके बाद नहाऊंगा। ये तो छोटी मोटी जगह है इधर, ये मतलब इतना गहरा तो नहीं है, बस ऊपर से पानी आ रहा है, इधर नहीं नहाऊंगा। बाकी ये लोग इंजॉय करें, तब तक यार मुझे प्यास लगी है। ये साथ कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह लाए हैं तो मेरा गिलास कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं। बाकी ये लोग फुल इंजॉय कर रहे हैं। शानी भाई बकरी एक नज़र आई है मुझे, क्या कहते हैं इसका, आज कढ़ाई बनी जाए इसकी। बकरी तो बड़ी प्यारी है माशाल्लाह से। शानी भाई का मूड बन रहा है, ऑफ कैमरा मुझे बोल रहे थे इसको जो है ना ले जाते हैं। क्यों शानी जी? ये अभी एक जगह पे मैं आया हूँ, मतलब अभी रास्ते में हूँ, लेकिन इधर एक मुझे चीज़ बहुत ही कोई अच्छी लगी है। चेक करें, इस तरह लग रहा है बर्फ़ पड़ी हुई है और ये दूर दूर तक फैली हुई है, वो आगे जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है। बस ये जो बीच में रास्ता इस जगह पे नहीं है, बाकी इस साइड पे भी है, इस साइड पे भी है। ऐसे लग रहा है बिल्कुल जैसे बर्फ़ है, लेकिन है बर्फ़ नहीं। अभी भी है, मुझे लड़का कह रहा है कि 10 मिनट और हैं। क्या करा जाए इसका, आधे घंटे चल रहे हैं। ये तो एक दफ़ा नहा भी चुके हैं उधर नीचे, ठंडे हो चुके हैं। ऐसे गर्मी तो इतनी नहीं लग रही, लेकिन पसीना आ रहा है मुझे थोड़ा बहुत। बाकी इस जगह का अगर किसी ने विज़िट करना है इस जगह पे, तो इसके भी मैंने अपने कज़न से लोकेशन पूछी है। ये चेक करें, लोकेशन से पहले ये जगह चेक करें, बर्फ़ पड़ी हुई जिस तरह। Oh my God! Wow! अच्छा, इसकी लोकेशन है मेन अब्बास से आपने आना है एक जगह हरनोई बाज़ार में आते साथ ही एक पुल आएगा जो हरनोई क्रॉस करते हुए आता है, उधर उस पुल पे ही जाना। उसके बिल्कुल साथ लेफ़्ट से एक रास्ता आएगा गांव की तरफ। 2 गांव हैं, ये पहाड़ों के बीच जगह है। एक इस साइड पे गांव है, एक इस साइड पे गांव है, ये बीच में जगह है। उधर से आप तकरीबन 20-25 मिनट की हाइकिंग करके आएंगे आगे। सीधा सीधा रास्ता, इतना मुश्किल नहीं है। पानी के बिल्कुल साथ साथ आपने चलते चलते जाना है। जगह थोड़ी थोड़ी जगह पे छोटी छोटी जगह बनी हुई होगी नहाने की, लेकिन अगर आपने इतना चलना नहीं है, आप उधर भी स्टे कर सकते हैं, बारबेक्यू प्लान कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। हमारा तो एकदम प्लान बने आज आने का। बन रहा तो वैसे 8 रोज़ था, लेकिन एकदम आ जाए हैं, लेकिन आ सकते हैं आप लोग। तो ये जगह फुली रिकमेंडेड है, सुकून वाली जगह। मैं आगे भी बहुत व्लॉग से हट के भी व्लॉगिंग नहीं भी करता, वैसे भी अपनी डेली लाइफ रूटीन में जाता हूँ। तो उधर मतलब लोग वगैरह ज़्यादा होते हैं, बंदा दोस्तों के साथ शुगल मेला लगाता है, वो नहीं इतना लगा सकता खुल के। आप लोग समझ रहे हो, पिंडी बॉयज़ तो समझ रहे हैं, तो वो वाला मैं शुगल मेला नहीं लगा सकता। बाकी इधर फुल सुकून है, कोई बंदा नहीं है, 1-2 बंदे हैं और हम लोग हैं। फुल सुकून वाला माहौल है, बारबेक्यू करें, आके यहाँ पर इंजॉय करें, नहाएं, या ऐसे ही दोस्तों के साथ घूमने फिरने आना हो। फुली रिकमेंडेड है जगह। बाकी मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जगह आ गई है हमारी मेन डेस्टिनेशन। आवाज़ आ रही है पानी की तेज़ मुझे। तो फाइनल डेस्टिनेशन पे हम पहुंच आए हैं। इतनी गहरी नहीं है लेकिन मेरी कमर तक है। ये वो जगह, अभी मैं नीचे उतर रहा हूँ इस साइड से। वो लोग तो क्योंकि नहा के आए हुए हैं उधर से, तो वो लोग ठंडे हैं।
मुझे हल्की फुल्की गर्मी लगी हुई है तो इस जगह से है ये। बाकी पानी इतना गहरा नहीं है, बाकी नहाते हैं फिर आपको बताते हैं क्या चक्कर है। तो अभी मैं जा रहा हूँ अंदर ज़रा डुबकी शुबकी लगाने, बाकी जो है ना शानी भाई हमारी क्लिप बनाएंगे। ओके शानी भाई ले लो जी। बाकी जा रहा हूँ मैं, देखते हैं ठंडा पानी तो है। लेस खिला रहा थोड़े से पहले, लेस खा के ना हो, लेस खा रहे हैं। अभी नहा के आ गया हूँ, मैं बाहर निकला हूँ। ऐसे इतना नहाया नहीं हूँ, बस एक दो ही जो है ना डुबकियाँ मारी हैं। तैरने शैरने मुझे नहीं आता, बाकी शानी भाई को फुल तैरने आता है, ये नहा के आए हैं। बाकी अभी फिर थोड़ा सा नहाएंगे, ज़रा बाहर आए हैं, धूप छूप लगा लें। पहले तो धूप भी चली गई थी, बाकी पानी फुल क्रिस्टल क्लियर है। अभी शानी भाई ज़रा कह रही हैं एक जंप मार, देखते हैं ये क्या करने लगे। ये तो जगह भी बड़ी खतरनाक है। ओए ओए देखते हैं अभी क्या करते हैं। चलो जी शानी ब्रा, नाश आ चुके हैं, सारे फ्री हो चुके हैं। अभी बस इनका फ़ोटोशूट चल रहा है। क्यों जी शानी भाई, फ़ोटोशूट सही चल रहा है? अभी नाश आ चुके हैं, फुल जो है ना धूप लगी हुई थी, सूख भी चुके हैं। अभी ये लोग अपनी इनकी बहस लगी हुई है, फ़ोटो शोटोस खींच रहे हैं। बाकी भूख भी जो है ना नहाने की वजह से और ठंड की वजह से भूख भी बहुत अच्छी वाली लगी है। तो अभी पूछते हैं शानी भाई से कि खाने का क्या प्लान है। तस्वीरें शस्वीरें खींच रहे हैं लोग। शानी भाई खाने का क्या प्लान है? कम ना दे, बंद करो पहले, कमने लगे थे जी। और जी अभी निकल रहे हैं, बहुत बड़ा फिट है। किधर रुके दिए हुए, क्या कर दे हो? ये क्या है हुए? ये कमेंट में आप लोग बताएंगे क्या चीज़ है। ओए सीरियस में पहली दफा देखी है, क्या हुए? कमेंट में बताएंगे ना। ओए ये खाने की है? हाँ ना, तो ये पकड़ जरा। ए ना ओए बच्चे में मार जो ना। इधर आनो। और मजा आया। कोई चीज़ इन्होंने मुझे खिलाई है, लेकिन है क्या? ये फ्रूट है? ये फ्रूट है कोई हो? काला सिमल है, काला सिमल। बात हो, बात करना मजे क्या है? मिले तो सोने काट ले। मजे क्या है? इन्होंने कोई चीज़ तोड़ी है जंगल से, पता नहीं क्या तोड़ा है इन्होंने। मैंने तो पहली दफ़ा ट्राई किया। खाओ जी, मैं ना खांदा जी, पता लगे घर पहुंचने तो पहले मैं पहुंचे दाओ। कितना टाइम है जरा? भूख लगे दी है शनट पाजी। पहले शानी भाई आता रहे और इनको तो उसका ये माँ कह रहा है जी। इनको मैं इसको जो है ना, इधर ज़्यादातर इसका नाम शानी है, लेकिन इसको ना इसका ऐसी निक नेम है शनट। तो वो उर्दू में ऐसे मज़ा नहीं करता लेते हो, तो इनको इसने मुझे भी सिखाई है। तो उसमें मैं अब इसको बोल रहा हूँ शनट, तो कह रहा है ये नाम ना ले मेरा। मैंने कहा इसी ने अब सिखाई है मुझे, अब लेना तो पड़ेगा। क्यों जी शनट जी? 2,000 years later. आगे हम अभी उधर से नाश आके अभी इधर बैठे हुए हैं, थक कार के लेटे हुए हैं। क्यों जी थक गए हो? अभी बस खाना शाना खाएंगे, चाय शाय ऑर्डर की भी है। चाय कितनी देर में आसी जी? 10 मिनट में चाह आसी। उला तक जरा है ना आराम करके ना, थोड़ा थक गए हैं, मुझ थक गए हैं जी आज। ते खाना शाना खा के चाह शा पी के फिर मिलने हैं तो सानू। A few moments later. जी तो आज का दिन हमारा यहीं ख़त्म होता है। बहुत थक हार गए हैं। क्यों शानी भाई थक गए हो? अज़हर भाई फुल थक गए हो? थक गए हैं तो माजरत, आपको व्लॉग हमारा जो है ना 1 साल बाद मिला है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा आप बनाने की। रेगुलर तो नहीं कह सकता, लेकिन वीक में या मंथ में 2-3 डालूँ। बाकी जो है ना चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है आपने। और इस व्लॉग पे अगर 1K व्यूज़ आ जाते हैं फिर क्या किया जाए? अगर इस व्लॉग पे 1K व्यूज़ आ जाते हैं तो मैं अगला एक जो व्लॉग है ना पूरा हिंदको में बनाऊंगा। उसमें कोई उर्दू नहीं बोलूँगा, हिंदको मुझे आती नहीं है, टूटी फूटी है, और हिंदको में बनाऊंगा। और अगर उस पूरे व्लॉग में अगर मैंने उर्दू का इस्तेमाल किया तो जितनी बार उर्दू का इस्तेमाल करूँगा
उतनी बार जो है ना उसके मतलब पैसे ऐड होते जाएंगे। वो अब अमाउंट फिक्स कर लें शानी भाई कि कितनी होगी, 500 या 1000, और वो एंड में जितने जमा होंगे उनका बैठ के हम खाना खाएंगे या कोई एक और ट्रिप कर लेंगे। तो यहीं व्लॉग को मैं एंड करता हूँ। लास्ट टाइम फिर बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बाकी अल्लाह हाफिज़।